बहुत अच्छा है यार, अगर तुम कम खर्चे करते हो, बेमतलब में फालतू के शौक नहीं रखते हो, घर वालों की बातें समझते हो, घर की जिम्मेदारी उठाते हो। यकीन मानो इंसान हो तुम। घंटों घर वालों से बातें करना, उनके सुख दुख में उनका साथ देना, उनके लिए अपनी जिंदगी कुर्बान कर देना बहुत कम लोग कर पाते हैं, और तुम उन कम लोगों में से एक हो। तो इसलिए कभी अपने आप को ये मत समझना कि अरे यार हम तो घर वालों के लिए ही रह गए। तुम हो जिसे चुना गया है घर वालों के लिए कुछ बेहतर करने के लिए। तो मेरा सलाम है दिल से तुम्हें।